हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपके Realme GT6 सीरीज़ में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। अगर साउंड बिल्कुल भी नहीं आता या फिर लो वॉल्यूम आता है, मतलब लो साउंड आता है, तो ये प्रॉब्लम ठीक करने के लिए जो है देखिए दो रीज़न्स हो सकता है। एक हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, दूसरा हो सकता है हार्डवेयर की प्रॉब्लम। ठीक है, अगर आपके मोबाइल में हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, लाइक आपका स्पीकर ही ख़राब हो चुका होगा, तो उस सिचुएशन में आपको अपने मोबाइल को Realme सेंटर दिखाना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि हार्डवेयर की प्रॉब्लम है, स्पीकर ख़राब हो चुके तो आपको Realme सेंटर दिखाना होगा। और अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो आपको जाना होगा सेटिंग्स पे। देन यहाँ पे आपको क्लिक करना है अबाउट डिवाइस पे। ठीक है, अबाउट डिवाइस पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल अपने Realme डिवाइस को अपडेट करना है। कभी कभी सॉफ्टवेयर में बग आ जाने की वजह से भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो आप अपडेट करेंगे तो हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है, देन सेकंड, अगर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आती है तो आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। देन आप स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करिए। देन आप रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें और आपको अपने Realme GT सीरीज़ में ऑल सेटिंग्स को रीसेट करना है। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ओके, इसमें आपको कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, तो आपको निश्चिंत रहना है। सिंपल आपको इन मेथड्स का यूज़ करना है, देन डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।